तुमने कभी किसी को सोते हुए जोर जोर से खर्राटे लेते सुना है? तो अगली बार हंसने से पहले ये बात जान लो, जो लोग खर्राटे लेते हैं उनका दिमाग दूसरों से ज्यादा एक्टिव होता है। हैरान हो गए साइंटिस्ट्स की रिसर्च कहती है, जो लोग नींद में खर्राटे लेते हैं उनके दिमाग में कुछ खास हिस्से ज्यादा तेजी से काम करते हैं और कुछ केस में ये लोग सपनों में भी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की ताकत रखते हैं। मतलब सोते सोते भी दिमाग चल रहा होता है। तो भाई, अगर तुम भी खर्राटे लेते हो तो समझ लो तुम में सुपर पावर छुपा है। ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले फैक्ट्स के लिए अब ही सब्सक्राइब करो प्रिंस फैक्ट्स लैब।